क्या बताएं लिवर दीदी, इतना काम है पूछो मत। ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड को आप लोगों को देना, बॉडी को देना, ऑर्गन्स को देना, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ये लंग्स भाई साहब को देना, और तो और दीदी यहाँ अपना कॉन्ट्रैक्शन खुद ही कराना पड़ रहा है। अरे सही बताओ। हाँ सच बोल रहे हैं, ये बटन देख रहे हो ऐसे नोड, इसे दबाओ तो कॉन्ट्रैक्शन, दबाओ तो कॉन्ट्रैक्शन। दीदी इतना झूठ फैलाए हैं मेरे बारे में, दिल को प्यार हो गया, दिल को नफरत हो गई, दिल में गुस्सा आ गया। अरे हम कुछ नहीं कर रहे हैं, ये जो ब्रेन भाई साहब है ना, इनका लिम्बिक सिस्टम सारे इमोशंस जनरेट करता है। नाम मेरा है, ज्यादा लोगों को पता नहीं है दीदी अभी, लेकिन हम एक और काम करते हैं बीपी कम करने का। ये जो किडनी दीदी है ना, जब ये रास सिस्टम चला देती है ना, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरॉन सिस्टम, तो उससे बीपी बढ़ जाता है। तो बताओ कौन कम करेगा? कौन? हम कम कर रहे हैं। हम ANF नाम का हार्मोन रिलीज कर रहे हैं, एट्रियल नाट्यूरेटिक फैक्टर, उससे वेजोडाइलेशन हो रही है, बीपी गिर जा रहा है। पूरी जिंदगी से रेस्ट नहीं किए हैं, कार्डियक साइकिल कार्डियक साइकिल कार्डियक साइकिल, 1 मिनट में 75 बार तो कार्डियक साइकिल कर दे रहे हैं हम। लेकिन 0.8 सेकंड के कार्डियक साइकिल में तुम्हारा एट्रिया 0.7 सेकंड रेस्ट करता है और तुम्हारा वेंट्रिकल 0.5 सेकंड रेस्ट करता है। आप लोगों को हम पे दया नहीं आती है, पर आपको तो आती होगी। ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर करके सब लोगों को बताइए कि आपका दिल आपके लिए कितनी मेहनत कर